वेलकम टू रेल कैरियर। दोस्तों, आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूं जो हमारा WCR वेस्ट सेंट्रल रेलवे के अंतर्गत GDC 2022 की जो वैकेंसी निकली है उसमें दो टाइप की वैकेंसी है। एक हमारी ग्रेजुएट लेवल की वैकेंसी है, दूसरी अंडर ग्रेजुएट लेवल की वैकेंसी है। तो जो हमारी अंडर ग्रेजुएट लेवल की वैकेंसी है या 10+2 लेवल की वैकेंसी है, उन सारी वैकेंसीज में आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। जब आपका एग्जाम हो जाएगा तो एग्जाम के बाद आपका एक टाइपिंग टेस्ट होगा जो कि रेलवे आपका टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करवाता है। इस टेस्ट में आपको किस तरीके से प्रैक्टिस करनी है, आपको कब से स्टार्ट करना है टाइपिंग कि आपका टेस्ट के पहले से टाइपिंग कंप्लीट हो जाए, ये सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ इस वीडियो पे। तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर जो वैकेंसी निकाली गई है वो 10+2 लेवल अंडर ग्रेजुएट लेवल के लिए जो टोटल पोस्ट है वो 66 66 पोस्ट हैं। तो इन 66 पोस्ट के लिए जो एग्ज़ाम होगा वो एक कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा। उस कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम के बाद आपकी एक कट ऑफ आएगी। उस कट ऑफ में आपकी जो वैकेंसी है, इन टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी का 8 टाइम्स, कितना 8 टाइम्स कैंडिडेट को क्वालिफाई किया जाएगा कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग टेस्ट के लिए। आपका जो टाइपिंग टेस्ट होगा उस टाइपिंग टेस्ट के लिए 8 गुना कैंडिडेट्स को क्वालिफाई किया जाएगा। तो लगभग अगर आप 66 का 8 टाइम्स निकालेंगे तो 550 के आसपास कुछ कैंडिडेट्स को आपका क्वालिफाई किया जाएगा। अब देखिए ये एक टाइपिंग टेस्ट है और यहाँ पर जो आप रेलवे रिक्वायर करता है कि आपको रेलवे को कितनी स्पीड चाहिए, तो इसके बारे में रेलवे ने नोटिफिकेशन में दे रखा है कि जो आपका टाइपिंग टेस्ट होता है उसके लिए ये सारी वैकेंसी हैं। सीनियर कम टाइपिस्ट, ये जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और जूनियर अकाउंटेंट, ये क्लर्क कम टाइपिस्ट, ये सारी आपकी वैकेंसी निकाली गई हैं। इन वैकेंसी में आपका टाइपिंग टेस्ट होगा और जो ये टाइपिंग टेस्ट होगा टाइपिंग स्किल टेस्ट आप क्वालिफाइंग नेचर, मतलब ये सिर्फ क्वालिफाई करना होगा, इसका कोई भी मार्क्स आपकी मेरिट में नहीं जोड़ा जाएगा। मार्क्स ऑब्टेन्ड इन टाइपिंग स्किल टेस्ट शैल नॉट बी एडेड फॉर मेकिंग मेरिट, इसको मेरिट बनाने के लिए आपका नहीं जोड़ा जाएगा। जो आप कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में स्कोर करेंगे उसी स्कोर से आपकी मेरिट बनाई जाएगी। आपके टाइपिंग के स्कोर से कोई भी मेरिट नहीं बनाई जाएगी, ये सिर्फ आपका क्वालिफाइंग नेचर का होगा। और इसके लिए जो टाइपिंग के लिए कैंडिडेट्स पास किए जाएंगे वो देखिए यहाँ पर 8 टाइम्स ऑफ द नंबर ऑफ द वैकेंसी फॉर ईच ऑफ द कम्युनिटी शुड बी कॉल्ड, मतलब 8 टाइम कैंडिडेट्स को क्वालिफाई किया जाएगा। इसके बाद जो आपका टाइपिंग होता है वो आपका 2 लैंग्वेज में होता है। उसमें जो फर्स्ट लैंग्वेज है वो आपकी हो गई इंग्लिश। द कैंडिडेट शुड बी एबल टू टाइप 30 वर्ड्स पर मिनट। तो यहाँ पर जो इंग्लिश की टाइपिंग होती है वो 30 वर्ड्स पर मिनट की होती है और जो हिंदी की टाइपिंग होती है वो 25 वर्ड पर मिनट की होती है। तो देखिए यहाँ पर सुनने में तो बड़ा आसान लग रहा होगा कि 30 वर्ड पर मिनट, आप आसानी से अगर महीने या 1.5 महीने प्रैक्टिस करेंगे तो 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड लाना कोई बड़ी बात नहीं है, आराम से आ जाती है। और हिंदी में 25 वर्ड पर मिनट की भी आराम से आ जाती है। बट यहाँ पर रेलवे में जो टाइपिंग के लिए 8 गुना कैंडिडेट क्वालिफाई किया है। तो रेलवे ने 8 गुना कैंडिडेट क्वालिफाई क्यों किया है, ये सोचने वाली बात है। क्योंकि ये टाइपिंग देखने पे तो लग रही है 30 वर्ड पर मिनट की, पर इतनी आसान नहीं है। क्योंकि इसमें एक ऑप्शन जो रहता है वो आपका बंद रहता है। एक ऑप्शन आपका जब टाइपिंग आप देने जाएंगे तो वो बंद रहेगा, मतलब एक जो आपकी बटन होगी माउस की वो आपकी डिसेबल कर दी जाती है। अब वो बटन कौन सी है, वो आपकी बटन है बैक स्पेस की। बैक स्पेस मतलब जिसके द्वारा आप गलती को सुधार सकते हैं। तो जब ये बटन ही टोटली डिसेबल कर दी जाती है तो इसका मतलब ये हुआ कि आपने अगर एक बार कोई गलती कर दी टाइपिंग में तो उस गलती को दोबारा आप सुधार नहीं सकते, मतलब वो गलती आपकी काउंट हो जाएगी। और रेलवे सिर्फ 5% गलतियां ही नेग्लिजिबल करता है, 5% गलतियां ही नेग्लेक्ट करता है। अगर आप 5% के ऊपर 6वीं गलती करेंगे, 6% गलती करेंगे तो वो आपकी स्पीड, जो आपकी नेट स्पीड होगी उसमें कट जाएगी, उसमें लेस हो जाती है। इसका पूरा एक फॉर्मूला होता है। तो वो सारी चीज़ें मैं आपको किसी दूसरे वीडियो पर बताऊंगा किस तरीके से आपकी नेट स्पीड निकाली जाती है।
तो आपको क्या करना है, यहाँ पर बैक स्पेस बिल्कुल भी अलाउ नहीं होता है। तो आपको सबसे जो रेलवे की टाइपिंग टेस्ट में मेन बात होती है वो होती है एक्यूरेसी। आप स्पीड तो ले आएंगे 1-1.5 महीने में, लेकिन जो आपकी एक्यूरेसी है वो 2 महीने में भी नहीं आती, क्योंकि रेलवे 95% एक्यूरेसी मांगता है। अगर आप 95% से नीचे एक्यूरेसी लाएंगे तो आपकी स्पीड डाउन हो जाएगी। ठीक है, तो आपको सबसे पहली चीज़ एक्यूरेसी पर काम करना है। मैंने कई कैंडिडेट्स को देखा है जिनकी 40 की भी स्पीड आ रही है, उनकी भी टाइपिंग नहीं आई है। अभी जो एनटीपीसी का हाल ही में एग्ज़ाम हुआ था, मेरी खुद की अबाउट 38 के आसपास स्पीड आ रही थी, लेकिन जब मैं मेन एग्ज़ाम में गया तो वहाँ पर इतनी गलतियाँ हो गई कि मेरी नेट स्पीड वहाँ पर 30 की आई ही नहीं, मतलब मेरा एग्ज़ाम डिस्क्वालीफाई हो गया। तो आपको इसके लिए पहले से प्रिपेयर होना पड़ेगा। आप रेलवे की टाइपिंग को विदिन 2 मंथ्स में कंप्लीट नहीं कर सकते बिकॉज ऑफ एक्यूरेसी। तो आपको अभी से इसमें टाइम देना होगा। अगर किसी कैंडिडेट की पहले से टाइपिंग है तो वो 1-1.25 महीने में कंप्लीट कर सकता है, लेकिन जिसकी अभी से 0 से इसको स्टार्ट करना है तो वो अपनी तैयारी के साथ साथ टाइपिंग को भी करना शुरू कर दे। ज़्यादा टाइम नहीं दे, 10-15 मिनट टाइम देना स्टार्ट कर दें, जिससे उसकी बेसिक टाइपिंग 20, 25, 30 की स्पीड आना शुरू हो जाए। तो जब आपका फाइनल रिजल्ट आए उसके बाद 1-1.5 महीने का 2 महीने का जो आपका टाइम मिले उस पर वो एक्यूरेसी पे काम करके अपनी स्पीड को ला सकता है। और देखिए यहाँ पर ये आपके लिए बहुत अच्छा चांस है कि 66 वैकेंसी जो आपकी निकाली गई है, इसका 8 टाइम कैंडिडेट्स आपको टाइपिंग के लिए बुलाएगा। अब 8 टाइम्स में जिसको इसकी टाइपिंग की नॉलेज होगी, ये समझ लीजिए अगर वो कट ऑफ के आसपास भी है तो भी उसका सिलेक्शन होना तय है। कट ऑफ के आसपास वाले का भी सिलेक्शन तय है। आपको बहुत ज़्यादा मार्क्स लाने की जरूरत नहीं है। अगर आप कट ऑफ से 2-3 नंबर भी ज़्यादा है तब भी आपको टाइपिंग की पोस्ट मिल जाएगी, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट्स की टाइपिंग होती ही नहीं है, या बहुत सारे कैंडिडेट ये सोचते हैं कि मैं 1 महीने में या 1.5 महीने में कवर कर लूँगा, और जब वो शुरू करते हैं एग्ज़ाम के बाद टाइपिंग तो उनका टाइपिंग आ ही नहीं पाता है। 8 में से 3-4 लोगों की 2 लोगों की टाइपिंग आ पाती है, इसलिए आपको बिल्कुल भी इस पे ध्यान देना चाहिए अभी से अगर आप चाहते हैं। अब देखिए जो रेलवे ने कुछ इंस्ट्रक्शन जारी किए हैं टाइपिंग के लिए, वो इस तरीके से हैं कि परीक्षा के दौरान सही टाइप किया हुआ शब्द आपका हरे रंग से, गलत टाइप किया हुआ शब्द लाल रंग से, एवं जिस शब्द को टाइप करना है वह आपका पीले रंग से हाईलाइट होगा। देखिए ये आपका जीडीसी एग्जाम है, डिपार्टमेंटल एग्जाम है, इसलिए यहाँ पर हाईलाइट का ऑप्शन दे रखा है। ठीक है, लेकिन जो आपका अभी रेलवे एनटीपीसी एग्जाम ओपन भर्ती हुई थी वहाँ पर कोई हाईलाइट का ऑप्शन नहीं दिया गया था, कुछ भी हाईलाइट नहीं था। एक पैराग्राफ सीधा सा लिख के आ गया था, आपको उसी को टाइप करना था, कुछ हाईलाइट नहीं था। तो आपको यहाँ पर इस चीज़ को भी ध्यान देना है, क्योंकि रेलवे छोटे मोटे बदलाव करती रहती है। हो सकता है कि यहाँ पर वो हाईलाइट के लिए इंस्ट्रक्शन जारी किया है नेक्स्ट जीडीसी में, ये आपका 19 वाले जीडीसी का इंस्ट्रक्शन है, हो सकता है इस 22 वाले जीडीसी में वो हाईलाइट का ऑप्शन ख़त्म कर दें। तो आपको इसकी भी प्रैक्टिस करनी है कि अगर हाईलाइट नहीं आए तब भी आप क्वेश्चन को पैराग्राफ को आसानी से टाइप कर सकें। तो आपको इसको ध्यान देना है। ये 2019 की जीडीसी में हाईलाइट दिया गया था। माउस का उपयोग केवल लॉगिन करने और पासवर्ड दर्ज करने, प्रोफाइल वेरिफिकेशन के लिए उपयोग किया जाएगा। पुनः स्पष्ट किया जाता है कि बैक स्पेस, ये देखिए आपको ध्यान देना है, बैक स्पेस सहित सभी सुधार उपकरण एडिटिंग टूल्स पूर्णतः निष्क्रिय होंगे। मतलब आप बैक स्पेस का उपयोग नहीं कर सकते। कोई भी गलती अगर आपसे एक बार हो गई तो आप उसे सुधार नहीं सकते। पुनः स्पष्ट किया जाता है कि कंप्यूटर आधारित टाइपिंग टेस्ट के दौरान अभ्यर्थी 10 मिनट की समय सीमा में एक बार पैराग्राफ पूरा टाइप होने के उपरांत उसे पुनः टाइप कर सकते हैं। मतलब अगर आपने 10 मिनट के अंदर एक बार जितना पैराग्राफ, लगभग 1500 की स्टॉक का पैराग्राफ देता है, आपने पूरा टाइप कर लिया तो उसके बाद आप उसको पुनः स्टार्टिंग से आप रीस्टार्ट कर सकते हैं अगर आपके पास टाइम बच रहा है। ठीक है, तो देखिए ये सारी जानकारी जो है टाइपिंग टेस्ट के बारे में है। अब इसमें स्पीड कैसे निकालते हैं, किस तरह से आपको कितने स्ट्रोक दिए जाते हैं, कैसे आप पैराग्राफ को दोबारा स्टार्ट कर सकते हैं, आपकी नेट स्पीड कितनी आएगी, कितनी गलतियां आपकी मान्य होंगी और कितनी गलतियां आपकी नहीं मान्य होंगी, आपकी स्पीड कितनी लेस होगी गलतियों को काटने के बाद, ये सब जो फार्मूला होता है वो मैं आपको
ये देखिए नेक्स्ट वीडियो पर समझाऊंगा किस तरीके से आपकी स्पीड निकाली जाती है और कौन कौन सी आपकी गलतियां फुल मिस्टेक में काउंट होंगी, कौन कौन सी गलतियां हाफ मिस्टेक में काउंट होंगी। ठीक है, तो आज की वीडियो में यहीं तक। ओके, थैंक यू।